Asma Rais, daughter of Muhammad Rais, MA English, first position. फरानवर दुख्तर मोहम्मद अनवर, MA उर्दू, पहली पोजीशन। शहरयार अहमद, सन ऑफ मोहम्मद नईम मुर्तजा, BA, पहली पोजीशन। नकाश अली, सन ऑफ अजहर अली, BSc, फर्स्ट पोजीशन। सिकंदर अहमद खान, सन ऑफ नजीर अहमद खान, BSc, फर्स्ट पोजीशन। अब्दुल वहीद, सन ऑफ अब्दुल वाहिद, BCom, अव्वल पोजीशन। नीलम शहजादी, डॉटर ऑफ राशिद अल्ताफ, BCom, अव्वल पोजीशन। फहीम अहमद सिद्दीकी, सन ऑफ नसीम अहमद सिद्दीकी, BSc, अव्वल पोजीशन। अब प्रिंसिपल गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज लाहौर जनाब प्रोफेसर ताहिर जावेद मोहतरम मेहमान खुसूसी सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन को यादगारी शील्ड और सोवेनियर पेश करेंगे।